सुंदरवन नाम का एक प्यारा सा जंगल था। उस जंगल में अनेकों पक्षी अपने परिवार के साथ रहते थे। उनमें से एक परिवार रानी चिड़िया और दीनू कबूतर का था। उनके दो बच्चे भी थे, सोनी चिड़िया और गोलू चिड़ा। एक दिन सोनी और गोलू ने अपने पापा दीनू कबूतर से कहानी सुनाने को कहा। दीनू को कोई कहानी समझ में नहीं आई तो उसने उन्हें क्रिसमस डे की कहानी सुना दी। उस कहानी में उसने बताया कि क्रिसमस डे के दिन सेंटा क्लॉस आते हैं और सबके लिए गिफ्ट लाते हैं। तभी से सोनी चिड़िया ने रट लगा दी कि क्रिसमस डे के दिन सेंटा क्लॉस आएंगे और सबके लिए गिफ्ट लाएंगे। उस दिन के बाद से सोनी चिड़िया और गोलू चिड़ा बेसब्री से क्रिसमस डे का इंतजार करने लगे। सोनी चिड़िया अपने दोस्त टीटू से कहती है कि तुम्हें पता है टीटू, क्रिसमस डे की रात पर सेंटा क्लॉस आते हैं और सबके लिए गिफ्ट लाते हैं। उसका दोस्त टीटू कहता है कि पर मेरी मम्मी कहती है कि सेंटा क्लॉस नहीं होते, ये सिर्फ कहानियों में होता है। सोनी चिड़िया कहती है कि नहीं, तुम देखना, मेरे पापा कहते हैं सेंटा क्लॉस आते हैं और सबके लिए गिफ्ट लाते हैं। मेरे पापा कभी झूठ नहीं बोलते। मेरी मम्मी भी कभी झूठ नहीं बोलती। ठीक है, क्रिसमस डे के दिन पता चल जाएगा कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ। ये सब कुछ सोनी के माँ और पापा सुन रहे थे। ये कौन सी कहानी सुना दी आपने, इसने तो रट लगाई हुई है, वो कुछ कहती। तभी सोनी चिड़िया के पापा ने उसकी माँ से कहा, कोई बात नहीं, उसे गिफ्ट ही चाहिए ना, मैं उसे गिफ्ट ला कर दे दूंगा। लेकिन तुम उसका नन्हा सा दिल मत दुखाना, उसे सच मत बताना। लेकिन आप उसके लिए गिफ्ट कैसे लाएंगे? कितनी मुश्किल से तो घर का खर्च चलता है और गोलू भी तो है ना, उसके लिए भी गिफ्ट लाना पड़ेगा। मैं दुगनी मेहनत करूंगा और अपने दोनों बच्चों के लिए क्रिसमस गिफ्ट लाऊंगा, ताकि मैं अपने बच्चों के नज़रों में झूठा ना बनूं और उनका विश्वास ना टूटे। सोनी चिड़िया के पापा भाड़े का ऑटो रिक्शा चलाते थे। वो दिन भर मेहनत करते थे, तब भी घर का खर्च नहीं निकल पाता था। वो रात में भी ऑटो रिक्शा चलाने लगे। क्रिसमस डे को अब सिर्फ एक दिन बचा था और आज की रात उन्हें कोई सवारी ही नहीं मिली और वो बहुत उदास होते हैं कि तभी अचानक एक बड़ी सी कार आती है और उनकी गाड़ी के साइड से होकर निकलती है और एक पेड़ में जाके टकरा जाती है और वो गाड़ी जलने लगती है। उस गाड़ी के आसपास कोई भी नहीं होता। दीनू कबूतर जल्दी से उस गाड़ी को खोलकर उसमें बैठे पक्षी तोते को उतारता है और उसे बहुत चोट लगी होती है तो उसे अस्पताल भी ले जाता है। इस तरह काफ़ी रात हो जाती है और वो अपने घर वापस लौट आता है। और वो रात में सोता है तो उसे नींद भी नहीं आती कि वो अपने बच्चों को क्या जवाब देगा। कल क्रिसमस डे है, बच्चों के लिए गिफ्ट का इंतजाम नहीं कर पाया, अब मेरे बच्चों का दिल टूट जाएगा। अगले दिन सुबह मिट्ठू तोता और उसकी पत्नी ढेरों मिठाई और गिफ्ट लेकर दीनू कबूतर के घर आ जाते हैं। दीनू कबूतर कुछ समझ नहीं पाता और उनसे पूछता है कि मैंने आपको पहचाना नहीं, और ये सब क्या है? मेरा नाम मिट्ठू है और ये मेरी पत्नी मिट्ठी। मेरा गहनों का कारोबार है। भगवान की कृपा से मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं है। हमारा एक ही बेटा है जिसकी जान कल आपने बचाई थी। अगर आप न होते तो बेटा आज जिंदा नहीं होता। हम दोनों आपका शुक्रिया अदा करने आए हैं और आपके बच्चों के लिए थोड़ी सी मिठाई और गिफ्ट लाए हैं, इन्हें स्वीकार करें। दीनू कबूतर अभी कुछ कह पाता तभी सोनी और गोलू दोनों आ जाते हैं और कहते हैं कि अरे सेंटा आ गए, इतने सारे गिफ्ट लाए हैं हमारे लिए,
कितने सारे गिफ्ट हैं। दोनों बच्चे गिफ्ट खोलकर देखने लगते हैं। सोनी चिड़िया जो गिफ्ट खोलती है उसमें एक प्यारी सी गुड़िया निकलती है और वो बहुत खुश हो जाती है। गोलू अपना गिफ्ट खोलता है, उसमें एक मोटर कार निकलती है और वो भी बहुत खुश होता है। अपने दोनों बच्चों को खुश देख दीनू कबूतर मिट्ठू तोते से कहता है कि मैं बहुत दुखी था कि मैं अपने बच्चों के लिए क्रिसमस गिफ्ट कैसे लाऊं, क्योंकि मैं कितनी भी मेहनत कर रहा था तब भी कोई कमाई नहीं हो पा रही थी। आपने मेरे बच्चों को जो खुशी दी है मैं उसके लिए आपका उपकार मानता हूँ। नहीं दीनू, तुमने हम पर जो उपकार किया है उसके आगे तो ये कुछ भी नहीं है। और तुम चाहो तो हमारे यहाँ ड्राइवर की नौकरी कर सकते हो। हमें ड्राइवर की ज़रूरत है। आज सचमुच सैंटा ने हमारे परिवार को बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है। मैं कल से आपकी गाड़ी चलाने आ जाऊंगा। और इस तरह उन्होंने क्रिसमस डे साथ साथ मिलकर मनाया। और अगले दिन से दीनू कबूतर मिट्ठू तोते के यहाँ ड्राइवर की नौकरी करने जाने लगा और उनका परिवार खुशी खुशी रहने लगा।